अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूँ रियाज साबरी। मेरा यूट्यूब चैनल निराले शौक, इसको सब्सक्राइब करें, दोस्तों से भी कराएं और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम व्यूअर्स खैरियत से होंगे। तो आज जो वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं वो है मेलेट की, जिसको हम नील सर बोलते हैं। नील सर एक जंगली परिंदा, प्योर जंगली परिंदा, उसकी वीडियो आपको दिखाने जा रहा हूँ। दोस्तों मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों ये है मेलेट, जिसको हम सराइकी में नील सर बोलते हैं। नील सर उसकी माता। तो दोस्तों इंतहाई खूबसूरत वीडियो है, इसको देखना ना भूलिएगा, आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपनी कीमती राय से आगाह कीजिएगा। तो दोस्तों ये साइबेरियाई परिंदा है नील सर, और उसकी मादा ये साइबेरिया से आते हैं और ये आते हैं दिसंबर के वस्त में। दिसंबर के वस्त में ये उड़ते हुए साइबेरिया से पाकिस्तान पहुंचते हैं, पाकिस्तान से इंडिया तक पहुंचते हैं, इंडिया से फिर ये वापस जाते हैं जनवरी फरवरी में, जनवरी के एंड में और फरवरी अप्रैल में ये वापस चले जाते हैं। तो दोस्तों इंतहाई खूबसूरत परिंदा, इंतहाई ब्यूटीफुल परिंदा नील सर, जिसको हम नील सर बोलते हैं, इसको अंग्रेज़ी में मेलेट बोलते हैं। मेलेट इंतहाई खूबसूरत और अपनी मिसाल आप है दोस्तों, और फुल फ्लाइंग करने वाला परिंदा है, इंतहाई खूबसूरत। ये देखें मेरे साथ, इसने इस दफ़ा एक क्लच चेक्स का भी निकाला है और यहाँ ये ब्रीडर है। कुछ साल तो इसने ब्रीड नहीं किया, अब ये ब्रीड कर रहा है। दोस्तों इंतहाई खूबसूरत परिंदा और ब्रीडिंग पे आया हुआ, और दोस्तों प्योर साइबेरियन जंगली परिंदा, और दरियाई पानी में रहने वाला परिंदा हमारे घर में पालतू बन चुका है और हमारे हाथ से दाना खाता है। हम रोटी भी खिलाते हैं, दाना भी खिलाते हैं। इंतहाई खूबसूरत परिंदा है जी। तो ये जोड़ा है हमारे पास, इसके बच्चे हम बेच देते हैं, जोड़ा अपने पास रखते हैं। और आज हम उस प्यारे से जोड़े की वीडियो आपको से दिखा रहे हैं। तो इंतहाई खूबसूरत, इस दफ़ा इसकी मादा ने 12 अंडे देकर बैठ गई थी और 12 के 12 चेक्स निकले थे। तो हमने फिर वो जब चेक्स निकले तो बेच दिए थे। तो दोस्तों ये है हमारा खूबसूरत नील सर का जोड़ा, जिसको हम मेलेट भी बोलते हैं। तो ये इसकी जो मादा है ना, खुद हैच करती है, खुद बैठती है, खुद अंडों पे बैठती है, अंडे भी खुद देती है, और ये जो है ना घोंसला, खूबसूरत सा घोंसला भी बनाती है और उस पर बैठती है। और ठीक 27-28 दिन बैठकर ये चेक्स निकालती है और चेक्स भी खुद पालती है। इस दफ़ा इसने एग्स ऊपर दिए थे, हाइट पे दिए थे, और इसने हमें पता भी नहीं चला। उस वक्त पता चला जब ये अंडों पे बैठ चुकी थी, तो बैठ गई थी। और ठीक इसने 27-28 दिन बाद चेक्स निकाले, हमें बाद में पता चला, हमने देखा तो इंतहाई खुशी हुई। तो इस खुशी के आलम में हम तो पूरे नहीं समाये दोस्तों। तो इंतहाई खूबसूरत चेक्स के बच्चे आ चुके हैं, लेकिन दोस्त हैं जो मजबूर करते हैं, फिर दोस्त ले गए, ख़रीद कर ले गए, कुछ ऐसे ले गए। तो दोस्तों इस तरह का शौकिया करें। किसी दोस्त ने बर्ड्स सेल करने हो या परचेज़ करने हो तो हमसे ज़रूर रब्ता कीजिएगा। तो ये है हमारा नील सर, जिसको हम मेलेट बोलते हैं। एक क्रेस्टेड दरमियान में फिर रहा है, तो उसकी तो हमने कल वीडियो बनाई थी, लेकिन आज हमारा फोकस जो है मेलेट पे है। मेलेट नील सर, ये देखें, ये अलहदा हो गया है अपने तो दूसरे जुट से। तो ये है जी हमारा मेलेट, इंतहाई खूबसूरत पेयर, इंतहाई खूबसूरत साइबेरियन परिंदा। तो आज हम आपको मेलेट की हमने वीडियो दिखाई,
तो उम्मीद करता हूँ कि तमाम व्यूअर्स मेरी वीडियो को पसंद करेंगे और अपनी कीमती राह से आरा से आगाह करेंगे। दोस्तों, तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद।